दोस्तों, क्या आपके मिक्सी ग्राइंडर की जो जार है उसके अंदर ब्लेड काफ़ी ज़्यादा जाम हो गई है? तो चलिए मैं इस वीडियो में गाइड करता हूं कि आखिर कैसे उसको ठीक कर सकेंगे, वो भी बहुत सिंपल तरीके से। तो हमें क्या करनी है, यहाँ पर देखिए मिक्सी के अंदर जो ब्लेड लगी है उसे हम हाथ से पकड़ेंगे या फिर यहाँ पे हम कपड़े का यूज़ कर सकते हैं इसको पकड़ने के लिए। जस्ट पीछे देखिए, ये जो चक्री लगी है इसको घुमाना है, तो घुमाकर हम इस चक्री को बाहर निकालेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए, हम ब्लेड को नीचे की तरफ से खींचते हैं तो ये ब्लेड भी बाहर आ जाती है। चलिए यहाँ पर हम थोड़ा सा गाइड करते हैं कि ये जो ब्लेड है आखिर जार में क्यों जाम होने लगता है। तो ये शाफ्ट को देखिए, यहाँ पर चिट जैसी चीज़ जो है इस शाफ्ट के ऊपर जम जाती है, जिसकी करंट बूस्ट में फ्री होकर घूमती नहीं है। तो हमें सिंपल यहाँ पे इतना ही करना है, ये जो दो वाइसर है इसको बाहर निकालनी है। तो इस तरह से ये जो दो वाइसर बाहर आ जाएगी और हमें इसे खींचने के लिए एक फाइल की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए हम इसको थोड़ा सा यहाँ पर फ्री करते हैं, इस तरह से खींचेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमें इसको बिल्कुल अच्छे से थोड़ा सा घिसाई करनी है, ताकि यहाँ पे जो शाफ्ट में लगी जो चिट जैसे चीज़ है वो बिल्कुल अच्छे से साफ हो जाए। और उसके बाद हमें सिंपल यहाँ पर ये दो वाइसर हम इसके सामने से निकाले थे इसको वापस लगाना है। अब फिर से ये जो जार है इसके अंदर हमें ब्लेड को वापस लगानी है। और यहाँ पर इसके पीछे भी दो वाइसर लगी है, इसको भी यहाँ पे लगाना है। और ये जो चक्री है इसको फिर से लगानी है। तो दोस्तों इस तरह से हम बिल्कुल इसको लगा सकते हैं। बिल्कुल सिंपल छोटी सी काम होती है, बस इतना ही करना है। और ये देखिए यहाँ पर इसकी जो जार में लगी ब्लेड है वो बिल्कुल फ्री हो गया। दोस्तों सिंपल छोटी सी काम होती है, इस तरह से आप मिक्सी की जार को ठीक कर सकते हैं। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपनों के साथ शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे मिक्सी से जुड़े एक नई वीडियो लेकर। हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।